નમસ્કાર સ્વાગત છે આપનું ઇન્સ્ટન્ટ ઇન્ડિયા ન્યૂઝમાં વડોદરા શહેરની શાંતિ ડહોળવાનો પ્રયાસ કરવામાં આવ્યો છે જી હા બિલકુલ આપણે જણાવી દઉં કે યોગી કુટીર સોસાયટીમાં આવેલ મહાદેવ મંદિરના પટાંગણમાંથી એક પશુનો પગ મળી આવ્યો જય યોગેશ્વર મહાદેવ મંદિરમાં અગિયારસ નિમિત્તે ગીતાના પાઠનું આયોજન કરાયું હતું ત્યારે તાંદળજાના જય યોગેશ્વર મહાદેવ મંદિરના પ્રાંગણમાં પશુનો કપાયેલો પગ મળી આવતા ચકચાર મચી જવા પામી હતી આ સમગ્ર મામલે પોલીસે પ્રતિક્રિયા આપી છે અને जेने कृत्य तो तो योगी कुटी सोसायटी का जय योगेश्वर महादेव मंदिर है उसमें गीता का आयोजन था आज आषाढ़ी के दिन तो वो पाठ चल रहा था वो अच्छी तरह सुचारू रूप से संपन्न हुआ था उसके बाद ये एक बजे लगभग खत्म होने के बाद सब लोग चले गए थे जिन सबको हमने बुलाया था वो उनके जाने के बाद हम साफ़ सफाई में मैं मेरे हस्बैंड और भाई बहन जो थी हम तीनों थे साफ़ सफाई करने के बाद जब बाहर निकले सब पैकिंग करके घर जाने के लिए तो किसी कारणवश मैं घास की तरफ ऐसे ही चल चल रही थी तो वहाँ पे एक प्लास्टिक का पेपर प्लास्टिक का एक टुकड़े जैसा था और उस पर मेरा पैर लगा तो उससे वो खिसक गया जिसके कारण वो नीचे जो गाय का मतलब एक हड्डी जैसा कुछ दिखा तो हमें एक बार तो समझ में नहीं आया कि किसका है भाई बकरे का है या किसका तो ध्यान से देखा तो क्योंकि बड़ा सा पीस था तो समझ में आया कि गाय का ही है तो वहाँ पर गाय के पैर का हिस्सा नीचे का रखा हुआ था तो नेचुरली फिर हम थोड़ा डिस्टर्ब हुए कि भाई ये क्या है हमारी आस्था को तो होता ही है बस फिर उसके बाद हमने देखा कि अब हमें क्या करना चाहिए फोटोज़ वगैरह ली मैंने और आगे फिर यहाँ पुलिस में कंप्लेन की सौ नंबर पे दे। दे। नहीं पहले कभी पहले कभी दे। नहीं हुआ मैं 98 से रह रही हूँ हम लोग 98 से वहाँ रह रहे हैं बट इससे पहले कभी नहीं हुआ था मेरा नाम संगीता ताराचंद वर्मा सोसाइटी पास एक पशु कपायल पग पड़े एवं कंट्रोल वर्धे आधार अत्य खातरी करता त्या पशु कपायल पग मिली आए જે અંગે તપાસણી કરાવી અને આગળની કાર્યવાહી ચાલુ છે આમાં જે કોઈ પણ હશે એની વિરુદ્ધ કડકમાં કડક કાર્યવાહી કરવામાં આવશે પ્રાથમિક તપાસ અમને આપી શું શું કરી ફરિયાદ લેવાની કાર્યવાહી ચાલુ છે હાલમાં જાણવા જાઓ કે ફરિયાદ લેવાની ચાલુ છે রা সারে সুধরে সাদরে ছুদেরের সাদরে ছুদরে সাদরে সুদের সারে সদেরের সারা সাবেরা ছধরে ছদেররে ুবিরে